अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह के फजलो करम और शुक्र के साथ आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। उम्मीद करता हूँ आज आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज मैं बहुत ही लेट उठा हूँ, तो अभी मैं बाहर आया हूँ खेत में। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि जो हम ट्यूबवेल बोलते हैं, जिसको जो हम बोर करते हैं, पंजाबी में बोर बोलते हैं, फसलों को पानी लगाने के लिए, वो कैसे होता है। वो हम जहाँ पे हाथ से जैसे करते हैं वो कर रहे हैं, वो कैसे होता है वो दिखाऊंगा। तो प्लीज़ आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, तो बहुत मेहरबानी। तो अभी चलो चलते हैं, हम देखते हैं कि वो जो बोर है, ट्यूबवेल है, वो कैसे होता है हाथ से। तो चलो चलते हैं। तो दोस्तों ये देख रहे हैं आप, तो ये बोर का के साथ तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं, ये डीज़ल इंजन है और इसके साथ मशीन फिट की हुई है, और जिसके साथ ये जो पैप है इसको अंदर और बाहर निकाला जाता है इस मशीन के ज़रिए। डीज़ल इंजन फीटर बोलते हैं, फीटर के ज़रिए इसको ये आप देख रहे हैं। जैसे पानी ऐसे मिट्टी बाहर आती है और जैसे एक नीचे सुराख होता है, बोर होता है, उसी तरह इसमें। और अब ये पैप के साथ ऐसे नीचे चला जाएगा 50 फुट 100 फुट, जहाँ पे भी इसका पानी नीचे से आ जाएगा वहाँ पे ये बंद कर देंगे, और उसके पास इससे बारीक पैप हो गए वो डालेंगे, उसके बाद मशीन फिट करेंगे और ये काम हो जाएगा। ये आप देखते रहेंगे, इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा और बहुत ही प्यारी वीडियो है और बहुत ही अच्छे तरीके से ये नई चीज़ है। आप देख रहे हैं कैसे गांव में हमारे जो विलेज हैं वहाँ पे कैसे फसलों को पानी लगाने के लिए कैसे मशक्क़त की जाती है, कैसे काम किया जाता है। ये गांव के लोग हैं, गांव का विलेज है और मैं भी गांव से बिलोंग करता हूँ। तो ये आप देख रहे हैं सब कुछ। ये देखिए, ये अंदर हिलाते रहते हैं पैप को, इसमें मिट्टी आ जाती है, मिट्टी से ये भर जाती है, उसके बाद इसे बाहर निकाल देते हैं, मिट्टी बाहर जाती है, उसके बाद फिर अंदर ले आते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये मिस्त्री साहब है, ये भाई इसका काम ये है कि इसके पास एक हैंडल है, उसे नीचे ऊपर करते हैं तो ये ऊपर आ जाता है, अगर नीचे करते तो ये नीचे चले जाते हैं। ऐसे ये देखिए, ये कुंडी लगाई और ऊपर से जब खींचेंगे तो ये इसमें ये देखिए पानी निकल रहा है, मिट्टी निकल रही है। इसी तरह से ये जो ऊपर ऐसे सब काम जो है ऐसे इसी तरीक़ा से करते हैं। और जो पैप है अगर एक ख़त्म हो जाता है उसके बाद दूसरा लगा देते हैं। ऐसे ये इतना पैप होता है, 10 फुट का एक होता है। इसके बाद आपस में इसे अटैच किया जाता है, जैसे ये आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसी तरह यहाँ पे अटैचिंग होती है इसकी। ये देखिए, ये दोबारा अब इसे निकालने लगे हैं मेरे ख्याल से। अब वो पैप जो है वो अंदर चला गया है, इसके ऊपर अब एक और पैप जो है वो फिट करेंगे। फिट करने के बाद फिर ऐसे करेंगे, ये ऐसे मिट्टी निकालते जाएंगे, पैप जो है वो अंदर जाता रहेगा और ये ऐसे मुकम्मल हो जाएगा। हमारे यहाँ इधर तकरीबन जो पानी है ज़मीन के नीचे वो 65-70 फुट के करीब तकरीबन निकल आता है। यहाँ पे एंड जो है वो 80 फुट कर लें, इतने में यहाँ पे पानी हमारा आ जाता है। और ये भी तकरीबन यहाँ पे इतना होगा, लेकिन अभी तक यहाँ पे इन्होंने जो 50 फुट है वो कर लिया है। 50 फुट जो है पैप है वो नीचे चला गया 50 फुट का, और इनके पास पैप 5 और पड़े हैं, टोटल 100 फुट हो जाता है। ये जो मिट्टी की बेलियाँ रखी हुई वज़न के लिए, ये अब बाहर निकाल के पैप चेंज करके इसे दोबारा यहाँ पे लगाया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
और मेरे चैनल पर विज़िट करें, आपको बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपको वहाँ पे मिलेंगे। कितना को रह गया सारे और जो से आज नहीं इनका अगे किन्ने गए पहुँच गए किन्ने फुट का होना है अगे कितना 5 फुट हो गया अगे कितना हो गया 50 हो गया वो बाकी कितना रह गया 50 रह गया 100 फुट होएगा अपने आम किन्ने फुट से आना आंदी आज शुरू होए ने आज 50 फुट और तरह पे इन्हों करते पे ठेका किया तुम वोटों का हिसाब थोड़ी दिहाड़ी कितनी यार मेरी गल सुनो भाई मैं काम करता अपना इससे के साथ उसे लगाकर उसमें डालेंगे। तो 50 फुट जो है पहले हो चुका है, तो अभी जो है ये डाल के
ये देखें, ये जो भाई साहब है काम कर रहे थे अभी नीचे, आपने देखा तो इसको पता भी है कट सुबह का गई काम है। करता था। ये देखे खून निकल रहा है अभी। इन्होंने ऊपर तेल लगाया है, उंगली जो है वो कट गई है। बस उन्हें ना जेन च निकल गई। चलो कोई नहीं, जेन च निकल गई। ना निकलते तो मैं करा चलो कोई नहीं, अल्लाह खैर की बच गए। चेक the box. पानी की रोटी का खून बंद हो गया। पीला ने तो दोस्तों भाई ने ये जो तार आ रही है इसको हाथ लगाया था, तो ये बहुत ही सख्त होती है और इसके साथ कुछ होता है तो उसकी जो उंगली है वो कट गई है। ये तार जो आपको नज़र आ रही है ये ब्रेक सी, ये इसके ऊपर जो है ये जा रही है। इसके तार हाथ लगाया था, ये चल रहा था तो वहाँ पे उसका ज़ख्म हो गया। ये वाली जो उंगली है ये वाली ये कट गई है यहाँ से, तो अभी खून नहीं रुक रहा, तो खुदा खैर करेगा। तो दोस्तों आज का व्लॉग करते हैं यहाँ पे ख़त्म। तो अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आपके ढेर सारे प्यार के साथ
इजाज़त चाहूँगा। कल के ब्लॉग में इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। खुदा हाफ़िज़।